अच्छी ऐप ले आया हूँ। आपको इसके प्ले स्टोर में जाना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है स्लाइड शो मेकर। इस ऐप के अंदर आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेंगे। ये ऐप आपको डायरेक्ट फर्स्ट नंबर पे मिल जाएगा। आपको इसके अंदर बहुत ही मिलेंगे। आपको इसके अंदर स्लाइड शो मिल जाएगा, आपके अंदर फोटो एडिट मिल जाएगा, इफेक्ट मिल जाएगा, फ्रेम मिल जाएगा, म्यूजिक मिल जाएगा, शेयरिंग मिल जाएगा, एक्सपोर्ट मिल जाएगा। थैंक यू सो मच।